الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم نوة الأربعين نوة الاعتكاف نوة الخلوة نوة العزلة نوة الرياضة نوة السلوك لله تعالى العظيم في هذا الزاوية مدد يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم المدد مدد يا أصحابي رسول الله المدد مدد يا مشايخنا مدد يا سيدي يا مولانا شيخ ناظم المدد مدد يا سيدي يا مرشدي مولانا شيخ محمد المدد مدد يا رجال الله مدد يا صاحب الإمداد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا صدق الله العظيم کہ تکلیف کے بعد راحت ہے اور بے شک تکلیف کے بعد راحت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کسی جگہ پر پلیگ وبا جو ہے وہ پھیل جائے تو اس جگہ پر داخل نہ ہو, اور اگر وہ آپ کے علاقے میں پھیل جائے تو وہاں سے باہر نہ نکلیں. حضرت انس بن ملک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بندہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا میں اپنے اونٹ کا پیر باندھ کے اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر یقین رکھوں یا اس کا پیر کھلا چھوڑوں اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر اپنا یقین رکھوں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا پیر باندھو اور اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر بھروسہ رکھو کہ وہ نہیں بھاگے گا. الحمدللہ ہمارے پاس ایک مرشد کامل ہے, ہم ان کے مرید ہیں, جو ہمیں ہر قدم پر ہماری رہنمائی کرتے ہیں, ہمیں راستہ بتاتے ہیں, وہ کبھی ہمیں اکیلا نہیں چھوڑتے. چاہے ہمارے عمل کیسے بھی ہوں, ہم کمزور ہیں, ہم ہمارے وظائف, ہماری جو ڈیوٹیز ہیں, جو ہمیں کام دیے گئے وہ ہم ٹھیک سے نہیں کر پاتے, لیکن پھر بھی وہ ہمارا خیال رکھتے ہیں, ہم پر دھیان رکھتے ہیں اور ہمارے لیے وظیفے اور ہمارے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں, وظیفے بھیجتے رہتے ہیں. جیسے جیسے حالات رہتے ہیں اس کے مطابق وہ ہمیں کوئی نہ کوئی کام اسائن کرتے ہیں, کوئی کام ہمیں دیتے ہیں, کوئی وظیفہ دیتے ہیں جو ہمیں کرنا ہوتا ہے وقت کے حساب سے. اللہ سبحانہ وتعالی, جیسے مولانا شیخ محمد فرماتے ہیں کہ یہ جو وائرس آیا ہے یہ ظالموں کے لیے آیا ہے, اور یہ جب کسی جگہ پر پڑتا ہے تو اگر اس جگہ پر ہم بھی کھلے عام اگر گھومتے رہیں تو یہ ہم پر بھی گر سکتا ہے, کیونکہ یہ آ رہا ہے کسی کے لیے, اور کس جگہ پر اگر وہ برس رہا ہے ہم بھی اس جگہ سے گزرے تو ہم پر بھی گر سکتا ہے. اسی لیے احتیاط برتنا ضروری ہے, اور اگر وہ کسی کے اوپر اس طریقے سے پڑ جائے تو اس کے بعد جب اسے قیامت میں اٹھایا جائے گا تو اس کا حساب کتاب جو ہے اس کے عمل کے مطابق ہوگا, لیکن اس پر اثر ہو سکتا ہے. تو اسی لیے احتیاط برتنا ضروری ہے اور گھروں میں رہنا ضروری ہے, اور یہ بھی ضروری ہے کہ ہم اس چیز سے بچیں, اور اس کے علاوہ اس وائرس کو جو ہے ہم کیری کر کے ہمارے اوپر لاد کر کسی اور پہ ہم جو ہے اسے کسی اور تک نہ پہنچائیں. مولانا نے کچھ وظیفے ہمیں دیے ہیں اس وقت کے لیے, اور ہمیں چاہیے کہ ہم وہ وظائف کریں پابندی سے, اور انہوں نے ماشاءاللہ بہت آسان طریقے سے بہت تھوڑی سی چیزیں ہمیں پڑھنے کے لیے دی ہے جو مکمل ہے, جو ہمارے لیے کافی ہے انشاءاللہ. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقے طفیل اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو اس تکلیف سے, اس پریشانی سے, اور اس آزمائش سے کامیابی سے باہر نکالیں, آمین. مولانا نے فرمایا کہ روزانہ صدقہ نکالیں, 300 مرتبہ استغفر اللہ العظیم پڑھیں, 7 مرتبہ آیت الکرسی صبح اور 7 مرتبہ آیت الکرسی رات کو پڑھیں, 40 مرتبہ درود تنجینا, اور گھروں میں رہیں, نیمبو کا پانی پئیں, یا نیمبو اور شہد ملا کر ہلکے گرم پانی میں پئیں, یا شہد اور کلونجی کا تیل جو ہے تھوڑا سا گرم پانی میں مکس کر کے پئیں, ان میں سے ہم کوئی بھی چیز کر سکتے ہیں انشاءاللہ. اور نیت کریں کہ ہم جب اس آزمائش سے کامیابی سے باہر نکل جائیں گے تو انشاءاللہ ہم صدقہ نکالیں گے پھر سے. اور جو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ واٹس ایپ کے اوپر لوگ کسی طریقے سے, پتہ نہیں کون سے طریقے کی تعویذیں آ رہی ہیں, اور
इतने सारे वज़ाइफ़ आ रहे हैं, जिसको जो मिल रहा है वो शेयर कर रहा है, और लोग जो है वो कंफ्यूज हो रहे हैं कि ये पढ़े या वो पढ़े, क्या पढ़े, कितना पढ़े, लोग परेशान हो रहे हैं। तो हमें इन चीज़ों की तरफ ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। जिसके जो जहाँ पर बैत है, जो जिन जिनसे तालिब है या मुरीद है, वो अपने शेख को फॉलो करेगा। उसे जो वजीफ़ा वहाँ से मिलता है वो वहीं से लेगा। एक डॉक्टर अपने पेशेंट को क्या ज़रूरी है वो देता है, और हमारे डॉक्टर जो मौलाना है उन्होंने हमारी ज़रूरत के मुताबिक हमें वजीफ़ा दिया है, हमें ये पाबंदी से करना। यहाँ वहाँ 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 हर उलमा आलिम जो है हमारे सर के ताज हैं, हम उनकी इज्जत करते हैं, लेकिन हमें सब जगह से वजीफ़े वज़ाइफ लेकर तावीज़ें लेकर वो करने की ज़रूरत नहीं है। हमें सिर्फ जो हमारे शेख ने दिया है वो करना है, और यकीन रखना है कि हमारे लिए काफ़ी है, और बेशक ये हमारे लिए काफ़ी है। और ये जो लॉकडाउन के वक्त का वक्त जो चल रहा है, ये हमारे लिए एक मौका है कि जिन चीज़ों की हम पाबंदी नहीं कर पा रहे थे, उन चीज़ों की हम पाबंदी करने की कोशिश करें। कि जैसे हमारे औराद नहीं हो रहे थे, हमारी नमाजें औराद के साथ नहीं हो रही थी, वजीफ़ों के साथ नहीं हो रही थी, तिलावत नहीं हो रही थी, तो अब तो हम घर में बैठे हैं, तो अब हमें कोशिश करना है कि हम ये सारी चीज़ों की जो है वो आदत डालें। एक तरीका बताता हूँ कि हम जो है कोशिश करें कि सारा दिन जो है बाकी कामों के अलावा जो है फजर से एक घंटा कम से कम पहले उठें, प्री फजर जो है फजर के पहले की जो नमाज़ें और जिक्र वगैरह वो करें, फिर फजर करें, फजर पढ़ें औरात के साथ, और फजर के प्री फजर पढ़ें, मतलब फजर से पहले की नमाज़ें और औरात, फिर अपना रोज़ाना का जो औरात है वो करें, औरात पूरा होने के बाद फजर को औरात के साथ करें, फिर उसके बाद फजर ख़त्म होने के बाद जो कोरोना के लिए जो मौलाना ने जो वजीफ़े दिए हैं वो पढ़ें, तिलावत करें, अगर हमारा औरात पूरा नहीं हुआ है तो औरात भी पूरा करें, इशराक पढ़ें, आराम करें थोड़ा सा, दुहा का वक्त होगा दुहा पढ़ें, फिर उसके बाद तिलावत कर सकते हैं तो और तिलावत करें, जहर औरात के साथ पढ़ें, असर औरात के साथ पढ़ें और तिलावत करने की कोशिश करें, मगरिब का वक्त आ जाए तो फिर उसे औरात के साथ करें, अवाबीन की नमाज़ पढ़ें, निफिल नमाज़ों की पाबंदी करने की कोशिश करें, ईशा पढ़ें औरात के साथ, जिन लोगों की सुन्नतें छूट रही तो सुन्नत की पाबंदी करने की कोशिश करें, जिनकी निफिलें छूट रही हैं निफिल को पकड़ के उस पर पाबंदी करने की कोशिश करें, जो हमारी कमज़ोरियां हैं उसको इस वक्त में हम पूरी करने की कोशिश करें। हर मुरीद जो है अपने घर में खुद से ही शॉर्ट ख़त्म शरीफ जो है ख़त्म ख्वाजगान छोटा वाला वो कर सकता है, कलमा शहादत से लेके रब रब्बी का दाते इतनी और उसके बाद इधर, ये शॉर्ट ख़त्म है सूरा वगैरह के साथ, ये हर कोई घर में कर सकता है, पूरा करना चाहता है पूरा भी कर सकता है, लेकिन जिसके पास जिक्र लीड करने की इजाज़त है वो घर में ही लीड करें, और जिसके पास इजाज़त नहीं है वो खुद ही अपना जिक्र करें, खुद अपना ख़त्म ख्वाजगान कर सकता है, हर कोई अपने घर में कर सकता है, रोज़ाना करना चाहते हैं रोज़ाना कर सकते हैं, और दुआ करें। हर कोई मर्द हजरात जो अपने घर में अजान देने की कोशिश करे, पांच वक्त अजान देके जमात के साथ नमाज़ पढ़ने की कोशिश करें, घर वालों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा दरूद शरीफ पढ़ें, कि एक दरूद हम भेजते हैं तो 10 रहमतें हमारी तरफ़ आती हैं, तो हम जितनी ज़्यादा दरूद शरीफ भेजेंगे उतनी ज़्यादा रहमतें हमारी तरफ आएंगी इंशाल्लाह। और जो सूरतें हम कई बरसों से याद नहीं कर पा रहे थे, तो इस वक्त के अंदर हमारे लिए मौका है कि हम उन सूरतों को याद करें, मलफूजात पढ़ें, वक्त को ज़ाया ना करें, और जो हालात चल रहे हैं उन हालात के का मजाक ना उड़ाएं, कि ये भी जो है ये अल्लाह सुब्हान व तआला की तरफ से आया है तो इसका मजाक ना बनाएं। और ये वक्त जो है जो परेशानी का वक्त है ये कुछ लोगों के लिए सज़ा है और कुछ लोगों के लिए जो है ये आजमाइश है। तब हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे लिए आजमाइश है या सज़ा है? तो मौला अली फरमाते हैं कि जब मुश्किलें आती हैं तो जो बंदा अल्लाह सुब्हान व तआला की तरफ दौड़ता है और शिकवे शिकायत नहीं करता है और इबादत की तरफ दौड़ता है, मदद के लिए अल्लाह सुब्हान व तआला की तरफ दौड़ता है, तो ये उसके लिए आजमाइश है और अल्लाह सुब्हान व तआला उसे उस आजमाइश से पार करता है और उसे ऊंचा उठाता है। लेकिन जो बंदा शिकवे शिकायत करने लगता है और अल्लाह सुब्हान व तआला से दूर हो जाता है, इबादत से दूर हो जाता है, तो वो उसके लिए सज़ा का बायस बन जाता है।
तो हमें कोशिश करना है कि हम इस सिचुएशन को, इस हालात को अपने ऊपर सज़ा ना बनाएं। अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें, और जो कानून, देश का जो कानून है, आपके इलाके का जो कानून है, उसकी इताअत करें कि वो हमारी बेहतरी के लिए, हमारी हिफाजत के लिए है। जो ये लोग कहते रहते हैं कि घरों में रहो, ये हमारी हिफाजत के लिए है। और कानून को फोर्स ना करें कि वो हमें डंडों से पीट कर हमें घरों में बंद करें। अपनी अकल से जो है काम लें और घरों में रहें, वो उन हमारे लिए भी बेहतर है और लोगों के लिए भी बेहतर है, हमारे घर वालों के लिए भी बेहतर है। शिकवे शिकायत ना करें। जिस्मानी और रूहानी तौर से कुव्वत ताकत हासिल करने की कोशिश करें, और ये अल्लाह सुब्हान तआला की मर्ज़ी से जो भी हो रहा है, अल्लाह की मर्ज़ी से हो रहा है, बेशक इसमें राज़ी रहें और उसकी तरफ मुड़ें, सजदे करें, दुआएं करें, जो मैंने बताया वो करने की कोशिश करें। अल्लाह सुब्हान तआला हमें इन हालात से कामयाबी से पार करें और हमारी मदद फरमाएँ। वमिन अल्लाह तौफीक बिहुरमतिल हबीब हुरमतिल फातिह।